मैं तेरी थी, मैं तेरी हूँ, मैं तेरी ही रहूंगी। दुनिया कहे पागल मुझे, इतनी मोहब्बत तुझसे करूँ। मैं तेरी थी, मैं तेरी हूँ, मैं तेरी ही रहूंगी। दुनिया कहे पागल मुझे, इतनी मोहब्बत तुझसे करूं। तू है मेरे दिल की धड़कन, तू है मेरे लफ्जों। जिसमें हमने लिया है हरा धनिया, हरी मिर्ची, अदरक, इमली का पल्प और पुदीना, और कुछ मसालों को भी इसमें ऐड कर देंगे, जिसमें हमने लिया है काला नमक, ज़ीरा पाउडर, चाट मसाला, आमचूर पाउडर, हींग और धनिया पाउडर। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चटनी जो रेडी है, तैयार है आलू बरोले की रेसिपी। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।